अभी हमारे साथ है बजाज पल्सर N160 2024 और 2025 मॉडल। तो चलिए दोनों का एग्जॉस्ट नोट जो है वो चेक कर लेते हैं कि किसका ज़्यादा लाउड होने वाली है। तो सबसे पहले 2024 का बात किया जाए तो चलिए बाइक को स्टार्ट करते हैं। उसके बाद अब आते हैं 2025 की तरफ। सो गाइज यहाँ पे दोनों में ही अंडर वैली एग्जॉस्ट मिलता है, पर जो 2025 मॉडल है उसका जो बेस है ना वो हल्का सा कम मिलने वाला है अकॉर्डिंग टू 2024 मॉडल। आप लोग को किसका एग्जॉस्ट नोट ज़्यादा लाउड लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।